Guys, in this session, we want to discuss about the type 1 driver. Okay, so what is the meaning of a type 1 driver? We can say the name of a type 1 driver is a JDBC ODBC bridge driver. Right, type 1 driver is a JDBC ODBC bridge driver. Okay, it is a default driver present in a JDK setup up to JDK 1.7 version. Guys, ये जो भी है type 1 driver, जो भी है आपका, ये type 1 driver आपका JDK के setup में by default आता है. Okay. The name of a driver is sun dot JDBC dot ODBC dot JDBC ODBC driver. It is the name of a type 1 driver. Like guys, here sun dot JDBC dot ODBC is a package and JDBC ODBC driver is a class name. Friends, यहाँ पे आप देखिए sun dot JDBC dot ODBC एक पैकेज है और JDBC ODBC driver नाम की क्लास होती है. Okay, so here if you want to use the type 1 driver, we need to import the sun dot JDBC dot ODBC package in an application and create the object of JDBC ODBC driver class. अगर guys, अगर आप type 1 driver के साथ काम करना चाहते हैं तो आपको ये package आपके program में import करना पड़ेगा और इस class का object बनाना पड़ेगा. Example बताता हूँ friends, import sun dot JDBC dot ODBC dot J, right, star JDBC ODBC driver of D equals to new of a JDBC ODBC driver. So we need to create object of a driver class here. Okay, aise kehte hai, once we create the object of a driver class, we need to register the driver in application. Once we register the object of a driver class, we need to register the driver in an application. If you want to register the driver with application, we have the class name as a driver manager. And in this class, contain the method name as a register driver. It is a static method of a driver manager class. Okay, guys, अगर आप चाहते हैं कि आपके application में आपको driver को register करना है, तो आपके पास एक class है, उस class का नाम होता है driver manager, और उसकी एक function है, method है, जिसका नाम है register driver. ये register driver नाम की एक static method है, किसकी है ये? Driver manager की है. So your syntax like as driver manager dot register driver and driver here. Okay, so guys, आप देखिए यहाँ पे जो register driver नाम की जो method है, इस method के अंदर driver नाम का एक interface है जिसका reference आता है. ऐसे कहते हैं in register driver method contain the reference of driver interface. In a register driver method contain the reference of a driver interface. So guys, we have a question, who is the driver interface? Guys, hamare paas sabse important question hai ki driver interface kon hai, who is a driver interface? We can say driver interface is a parent interface of all driver classes. Means we can say driver interface
implemented in every type of a driver class. Guys, मैं आपको practically बताता हूँ. मैं आपको पहले पेंट में पूरा एक्सप्लेन करता हूँ कि ड्राइवर इंटरफेस क्या है. देखिए फ्रेंड्स, जो मेथड मैंने लिखी है ये लिखी है ड्राइवर मैनेजर डॉट रजिस्टर ड्राइवर, और यहाँ पे हमने दिया है ड्राइवर इंटरफेस. तो ये ड्राइवर इंटरफेस कौन है मैं आपको समझाता हूँ. देखिए ड्राइवर नाम का एक इंटरफेस है जावा डॉट एसक्यूएल के अंदर. यहाँ पे ऐसे होगा जावा डॉट एसक्यूएल डॉट ड्राइवर, ये एक इंटरफेस है. और ये इंटरफेस टाइप वन, टाइप टू, टाइप थ्री, टाइप फोर एंड टाइप फाइव सभी के अंदर इम्प्लीमेंटेड है फ्रेंड्स. ये जो भी आपका इंटरफेस है ये आपका टाइप वन, टाइप टू, टाइप थ्री, टाइप फोर एंड टाइप फाइव इन सभी के अंदर इम्प्लीमेंटेड है. मतलब ये इंटरफेस आपका टाइप वन में भी है, टाइप टू में भी है, थ्री में भी इम्प्लीमेंटेड हुआ है, फोर में भी है और फाइव में भी है. मतलब ये ड्राइवर नाम का जो इंटरफेस है ये सभी क्लासेस का पैरेंट इंटरफेस है. और यहाँ पे देखिए, यहाँ पे ड्राइवर क्लास, ड्राइवर इंटरफेस का रेफरेंस है, यहाँ पे ड्राइवर आता है. ओके गाइस, तो आपको एक रूल मैं बताता हूँ. रूल है एक, राइट, एक रूल क्या कहता है पता है कि जहाँ पे भी पैरेंट क्लास की रेफरेंस होती है या जहाँ पे भी पैरेंट की रेफरेंस होती है वहाँ पे किसी भी चाइल्ड की रेफरेंस अलाउड होती है. इसका मतलब ये हुआ गाइस कि यहाँ पे ड्राइवर इंटरफेस का रेफरेंस आता है. इसका मतलब ये हुआ कि यहाँ पे टाइप वन का भी आ सकता है, टाइप टू का भी हम रेफरेंस या ऑब्जेक्ट पास कर सकते हैं, यहाँ पे हम टाइप थ्री को भी पास कर सकते हैं, यहाँ पे हम टाइप फोर को भी पास कर सकते हैं और यहाँ पे हम टाइप फाइव को भी पास कर सकते हैं. आर यू क्लियर और नॉट? मतलब यहाँ पे आप किसी भी टाइप के ड्राइवर को पास कर सकते हो. आर यू अंडरस्टैंड और नॉट? यस, बिकॉज इट इज़ अ रूल ऑफ ए लूज कपलिंग. क्योंकि जहाँ पे भी पैरेंट की रेफरेंस होती है वहाँ पे किसी भी चाइल्ड की रेफरेंस अलाउड होती है गाइस. ओके, इसीलिए इस ड्राइवर मैनेजर डॉट, राइट, ये जो मेथड, यहाँ पे हम कोई भी ड्राइवर भेज सकते हैं. आर यू अंडरस्टैंड? सो गाइज, वी हैव अ सैम्पल कोड हियर, सैम्पल कोड फॉर ए ड्राइवर रजिस्ट्रेशन यूजिंग अ जेडीबीसी, सैम्पल कोड फॉर ए ड्राइवर रजिस्ट्रेशन यूजिंग अ जेडीबीसी. सो वी कैन राइट हियर इम्पोर्ट जावा डॉट एसक्यूएल डॉट स्टार, इम्पोर्ट ओरेकल, सॉरी, इम्पोर्ट सन डॉट जेडीबीसी डॉट ओडीबीसी डॉट स्टार, पैकेज फॉर ड्राइवर क्लास, यहाँ पे लिख के देता हूँ ऐसे, पब्लिक क्लास लोड ड्राइवर, पब्लिक स्टैटिक वॉइड मेन स्ट्रिंग ऑफ एक्स, जेडीबीसी ODBC driver of a D equals to new of a JDBC ODBC driver. Driver manager dot register driver of a D, and I can give here message system dot out dot println driver registration success. Okay friends, so ये था type 1 driver का registration. लेकिन गाइड मैं आपको बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज बताने वाला हूँ. फ्रॉम अ जेडीके 1.8 टाइप वन ड्राइवर रिमूव, मतलब जेडीके 1.8 से टाइप वन ड्राइवर को रिमूव कर दिया गया है. आर यू क्लियर? किसी ने अगर आपसे पूछा व्हाई, क्यों किया, बिकॉज टाइप वन ड्राइवर डेवलप्ड in a C and C++, so it is a platform dependent, it not works with a, right, different OS, it works only with a Windows operating system. Second reason, type 1 driver not support to network programming or network applications, it is also second, okay, or not a support to the
work with a remote databases. Are you understand? This is the second limitation of a type 1 driver. So this is a major reason from a JDK 1.8. Java remove the type 1 driver. Okay. So guys, aajkal type 1 driver ka use nahi hota. इसीलिए टाइप वन ड्राइवर के साथ मैं आपको प्रैक्टिकली एग्जांपल नहीं दिखाऊंगा. ओके, आर यू अंडरस्टैंड और नॉट क्लियर? इसीलिए मैं आपको टाइप वन ड्राइवर के साथ प्रैक्टिकली एग्जांपल नहीं दिखाऊंगा. लेकिन कैसे, इफ़ यू आर वर्किंग विथ जावा तो आपको पता होना चाहिए कि टाइप वन ड्राइवर क्या था और उसको क्यों निकाला गया और उसे किस तरीके से यूज़ करते हैं. आर यू अंडरस्टैंड? सो नाउ हियर गाइज, वी वॉन्ट टू यूज द टाइप 4 ड्राइवर for a database connection purpose. Guys, हम यहाँ पे type 4 driver को database connection के लिए use करते हैं. Are you understand or not? So guys, type 4 driver क्या होता है और उसे कैसे use करते हैं, ये मैं आपको next video में explain करता हूँ part 3 के अंदर. Okay? अगर आपको हमारे videos पसंद आते हैं तो please subscribe our YouTube channel GIRI'S Tech-HUB.